आज कुछ प्रेम कविताएं सुनिए। पहली कविता है प्रेम कविता का मौसम। ऊब, तपन और थकान से भरे मौसम में भी प्रेम कविता ठंडक देती है। ऊब, तपन और थकान से भरे मौसम में भी प्रेम कविता ठंडक देती है। ऐसा नहीं है कि गर्मियों में पिघलकर रूह अफ़ज़ा में तब्दील हो जाती है कविता। प्रेम की बात हो तो हर मौसम बसंत में बदल जाता है। ज़्यादा अर्थ नहीं रखता मौसमों का विभाजन। ज़्यादा अर्थ नहीं रखता मौसमों का विभाजन। प्रेम कविता में डूबे व्यक्ति के लिए 4 कहें, 5 कहें या 6 निर्धारित कर लें उनकी संख्या, एक ही होता है केवल प्रेम का मौसम। सारे विशेषण जैसे प्रेम का पर्याय कवि के लिए। ज़्यादा से ज़्यादा इतना होता है, ज़्यादा से ज़्यादा इतना होता है सुविधा के लिए कि मौसम 2 ऋतुओं में बँट जाते हैं। कुछ महीने मिलन के और थोड़े से वियोग के समझ लीजिए। गौर करें आप कि वेदना में सींचता है कविता की जमीन आंसुओं से, और जब आती है मिलन ऋतु खूब लेता है कवि फूलों का मजा। ये वही मौसम हो, ये वही मौसम है कमबख्त जो पसीने की तरह रिश्ता रहता है देह से, भिगोता है बरसात में तन मन, फूलों की तरह बिखर जाता है। यह वही मौसम है कमबख्त जो पसीने की तरह रिश्ता रहता है देह से, भिगोता है बरसात में तन मन, फूलों की तरह खिलता है और खुशबू की तरह बिखर जाता है। प्रेम कविता में खुशबू की तरह बिखर जाता है प्रेम कविता में। एक और कविता है अनंत किस्सा। दरअसल किस्सा वहीं से शुरू हुआ जब प्रेम में भीगे 2 मनुष्यों का मिलन हुआ और आबाद होने लगी ये दुनिया। 2 पत्थरों का प्रेम ही था वह शायद, जो चमक उठा था घर्षण के साथ। पानी के निर्माण से पहले, पानी के निर्माण से पहले ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में भी प्रेम की आहट हुई होगी जरूर। बीज को मिट्टी और नमी का जब मिलता है प्रेम, तो धूप में हरी पत्तियां निकल आती हैं। रसों के मिलन के बाद खिल जाते हैं फूल। दरकने लगते हैं पहाड़ जब कम होने लगता है प्रेम। दरकने लगते हैं पहाड़ जब कम होने लगता है प्रेम। बस्तियां जलने लगती हैं, तटबंध टूट जाते हैं, विश्वास बह जाता है सारा। जारी रहेगा जीवन का यह किस्सा, जारी रहेगा जीवन का यह किस्सा। धड़कता रहेगा जब तक प्रेम अनंत नष्ट नहीं होगी यह खूबसूरत दुनिया। नष्ट नहीं होगी ये खूबसूरत दुनिया। एक कविता है चांद के टुकड़े। शर्मा रही है धूप अभी छू कर कोई गया जैसे। शर्मा रही है धूप अभी छू कर गया कोई जैसे। ओस पर लिख गया है अपना नाम। शर्मा रही है धूप
अभी छूकर गया कोई जैसे ओस पर लिख गया है अपना नाम। यह वही लिपि है शायद, यह वही लिपि है शायद, जिसमें लिखी जाती है धड़कनों की भाषा। शब्दों के अर्थ सामने हैं बेआवाज। एक राग सुनाई देता है गुंबद की हवा में, एक राग सुनाई देता है गुंबद की हवा में। घंटियों की गूंज पर सवार उड़ गई कोई चिड़िया अभी अभी। आईना था, आईना था चांदनी का जलाशय। एक फल आ गिरा अचानक शहद भरा। आईना था चांदनी का जलाशय, एक फल आ गिरा अचानक शहद भरा। थिरकने लगे चांद के टुकड़े, तरंगों की कमर में बाहें डाले। तिरंगों की कमर में बाहें डाले, थिरकने लगे चांद के टुकड़े। एक कविता है, प्रेम में गणित। सवालों को हल करते हुए जो बीज गिर जाता है बीच में, सवालों को हल करते हुए जो बीज गिर जाता है बीच में, वह गणित नहीं है। नीली स्याही से इंद्रधनुष खिलता है कागज पर। अंकों के पीछे नहीं, अंकों के पीछे नहीं, आगे लगते हैं शून्य। शून्य का मान शून्य से भी हल्का। अंकों के पीछे नहीं, आगे लगते हैं शून्य। शून्य का मान शून्य से भी हल्का, जैसे फूल की पंखुड़ी। सुनसान किनारे तक जाकर ठहर जाती है रेखाएं। सुनसान किनारे तक जाकर ठहर जाती है रेखाएं। त्रिभुज में रूपांतरित होने लगते हैं आयत। सुनसान किनारे तक जाकर ठहर जाती है रेखाएं। त्रिभुज में रूपांतरित होने लगते हैं आयत। त्रिभुज तो जैसे दिल में बदल जाने को बेचैन बैठे होते हैं। त्रिभुज तो जैसे दिल में बदल जाने को बेचैन बैठे होते हैं। आकृतियों को गुलाबी होने में देर नहीं लगती बिल्कुल। संतूर की तरह बजता है गणित। संतूर की सुनसान किनारे तक जाकर ठहर जाती है रेखाएं। त्रिभुज में रूपांतरित होने लगते हैं आयत। त्रिभुज तो जैसे दिल में बदल जाने को बेचैन बैठे होते हैं। आकृतियों को गुलाबी होने में देर नहीं लगती बिल्कुल। संतूर की तरह बजता है गणित प्रेम के राग में। संतूर की तरह बजता है गणित प्रेम के राग में। बहुत बहुत धन्यवाद।